Hello everyone, welcome to online classes. Now today I'm talking about a narrow escape. A narrow escape means बाल बाल बचना. A narrow means बाल बाल यानी मतलब कुछ होने से पहले escape होना, बचना. Escape means बचना. Narrow means बाल बाल बचना. Okay? So fine here. So I'm talking about today. This lesson is a very important for us and children also is a very very important to everyone. We have to learn about rules and regulation of the road. Okay, first. And second thing is we students must be learn where we have to play. Okay, so I'm starting here. Madhu and Meena had summer holidays. Okay, they were bored at home. Madhu और Meena के गर्मियों की छुट्टियां चल रही थी, तो दोनों घर पे बहुत बोर हो रहे थे. In the afternoon they went out to play. In the afternoon क्या हुआ, उनका मतलब मन उनका घर पे नहीं लग रहा था, तो दोपहर का टाइम था तो वो बाहर निकले. Soon they met other children from their neighborhood. The first was Ruby. जैसे उन्होंने देखा बाहर निकला तो एक लड़का बाहर निकल रहा था, उसका नाम था रूबी. Who was an athlete यानी एथलेट यानी जो मतलब रनिंग में बहुत अच्छा था, दौड़ने में अच्छा था. Then they met Shyam who liked magic tricks. Magic tricks यानी जादू, मतलब जादू करना उसको बहुत पसंद था. Finally their friend Arif who was a hockey player. Arif हॉकी प्लेयर था, joined them. Okay, यहाँ पे उन दोनों को ये तीनों मिल गए. कौन कौन? सिया, रूबी, शाम एंड आरिफ. द चिल्ड्रन डिसाइडेड टू प्ले अ गेम ऑफ हाइड एंड सीक. उन्होंने डिसाइड कर लिया कि हम छुपा छुपी, हाइड एंड सीक मीन्स छुपा छुपी खेलना, जैसे हम पेड़ के नीचे छुपना, वहाँ पे छुपते हैं ना. आरिफ सेड दैट शुड गो टू द पार्क टू प्ले. आरिफ ने क्या कहा, क्यों ना हम पार्क में जाके खेले, इज अ गुड आइडिया. ओके, व्हाई नॉट वी हैव टू गो फॉर पार्क. सो सभी ने कहा देखते हैं. सो नेक्स्ट ईयर, बट द पार्क इज सो फार अवे सेड रूबी. पार्क बहुत दूर है, हम वहां तक नहीं जा सकते. यस अग्रीड शाम, आई डोंट वॉन्ट टू वॉक दैट फार इन द हीट. ये बहुत गर्मी का मौसम है और गर्मी भी चल रही है. समर हॉलीडे, इज समर टोटली, इज टू हॉट, सो वी कांट. सो लेट्स प्ले ऑन द रोड. एवरी वन एग्रीड एंड देन मतलब सभी हम रोड पे खेलते हैं, इज अ गुड, नो ना. आरिफ क्लोज्ड हिज आईज एंड स्टार्टेड काउंटिंग फ्रॉम 1 to 10 व्हाइल द अदर स्क्रैम्पल्ड टू हाइड. मीन्स स्क्रैम्पल्ड मतलब छुपने के लिए, जो क्विकली मूड हो जाता है, भागते हैं ना छुपने के लिए. शाम वॉज रनिंग अक्रॉस द रोड टू हाइड बिहाइंड हिज फादर्स कार, बट ही इज शूलेस वर अनजॉन. जब वो शाम जैसे वो भागने लगा तो सडनली उसके जो पीछे से मतलब उसके पापा के कार के पीछे छुपने के लिए वो भाग रहा था, सडनली शू लेस का जो अनडाउन हो गया, तो मतलब शू जो लेस होता ना वो निकल चुका था, तो उसके पैर के नीचे आ गया. देन एंड फेल फॉल ऑन द रोड, रोड पे गिर गया. आउच आउच दैट हर्ट्स मीन्स एक सडनली एक आवाज आया. ही कैरी मैं रोने लगा. आरिफ हियर्ड द नॉइज एंड लुक्ड अराउंड. ही सॉ दैट शाम हैड फैलन. मतलब शाम का रोने की आवाज सुनाई दी, तो देखा तो आगे पीछे कोई नहीं था, तो उसने देखा, आरिफ ने देखा कि शाम के रोने की आवाज गिर चुका था. ही केम रनिंग टू वर्ड शाम टू हेल्प हिम. शाम हैड मतलब सडनली शाम और आरिफ दोनों भाग के आने के लिए तैयार हो गए. अस्पेरेंट इज एंकल, मतलब सडनली उसके एंकल को चोट लग गई थी, मतलब जैसे बोलते हैं ना स्पैनिश, इंजोर्ड हिज एंकल बाय ट्विस्टिंग, जैसे पैर बोलते ना सडनली मुड़ जाना. जस्ट एज द टू ऑफ देम वॉक्ड बैक टू सेफ्टी अ लॉरी जूम्ड पास देम, इट वेंट रैटलिंग लाउडली. रैटलिंग लाउडली मीन्स जैसे वो दोनों भागने उसको बचाने के लिए भाग रहे थे, तो जूम्ड पास देम, इट वेंट रैटलिंग लाउडली. रैटलिंग मीन मेकिंग अ शॉर्ट लाउड नॉइस, मतलब एक साउंड जोर से आती है ना, मतलब लाउडली नॉइज आती है गाड़ियों की. शाम फेल्ट रियली स्कैर्ड, द अदर चिल्ड्रन केम रनिंग टू हेल्प हिम एंड आरिफ. शाम सेड आई वॉज ऑन द रोड इन द लॉरीज वे अ मिनट अगो, इट कुड हैव बीन अ डेंजरस इफ द लॉरी हैड बीन ऑन द रोड देन. मतलब ये हमारे लिए बहुत खतरा था क्योंकि उस टाइम पे वो लॉरी आ रही थी. अगर आई डोंट थिंक वी शुड प्ले ऑन द रोड एनी मोर. ओके, आरिफ एडेड, यस यू आर राइट आरिफ, वी शुड ऑलवेज प्ले इन द पार्क और इन साइड अवर कंपाउंड, सेड मीना. मीना ने कहा यस आरिफ सही बोल रहा है, क्यों ना हम
कंपाउंड के अंदर खेलना बहुत अच्छी बात है क्योंकि रोड पे खेलना दिस इज नॉट फेवर्ड। एवरीवन एग्रीड दे हेल्प्ड श्याम रीच हिज हाउस एंड देन दे वॉक्ड बैक होम। द नेक्स्ट डे दे वेंट टू द पार्क टू प्ले क्योंकि एक बार उनको पता चल गया ना क्या हुआ क्या नहीं। सो सडनली दे वेंट टू पार्क।